हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं। स्वस्थ निरोगी जीवन जीने के लिए सबसे पहले टिप्स पाएं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल हेल्दी लाइफ टिप्स में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सूखी खांसी को ठीक करने के कुछ घरेलू उपाय। तो चलिए बिना वक्त गवाए जानते हैं इन घरेलू उपायों को। पहला, शहद। शहद में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो गले में सूजन को कम करने में मदद करते हैं या बलगम को बाहर निकालने और गले में खराश को शांत करने में भी मदद करता है। इस उपाय को करने के लिए आप 1 कप गर्म चाय या गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच नींबू का रस डालकर पिएं। दूसरा, नमक के पानी से गरारे करें। नमक के पानी से गरारे गले के सूजन को कम करता है और गले को जल्दी हील करने में मदद करता है। इस उपाय को करने के लिए आप लगभग 250 ml गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाएं और इस पानी से गरारे करें। ध्यान दें कि आप इस पानी को निगल ना लें। तीसरा, अधिक मात्रा में पानी पिएं। जी हाँ, ये उपाय भले आपको उतनी असरदार ना लग रही हो, पर यकीन मानिए यदि आपको सूखी खांसी तो पानी आपका सबसे अच्छा दोस्त है। पानी यह सुनिश्चित करेगा कि आपका गला नम रहे ताकि यह जल्द ही ठीक हो सके। प्रतिदिन कम से कम 8 गिलास पानी पिएं। चौथा, अनानास के रस। अनानास में वर्मिलियन नामक एंजाइम होता है जो इसे शक्तिशाली एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण प्रदान करता है जो सूखी खांसी के दौरान गले की सूजन को कम करने में मदद करता है। इसलिए आप सूखी खांसी के दौरान रोजाना कम से कम 1 गिलास अनानास के रस का सेवन जरूर करें। पांचवा, हल्दी। हल्दी का उपयोग सदियों से आयुर्वेदिक दवा के रूप में किया जाता रहा है। हल्दी में करक्यूमिन होता है, ये यौगिक जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीवायरल एंड एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। यह सूखी खांसी में बेहद ही फायदेमंद होता है। हल्दी के साथ काली मिर्च का सेवन करने से यह रक्त में अच्छे से अवशोषित होते हैं, जिस वजह से इसका असर दोगुना हो जाता है। इस उपाय को करने के लिए आप 1 गिलास दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चुटकी काली मिर्च डाल के अच्छे से उबाल लें। फिर इसे थोड़ा ठंडा कर रोजाना 1 से 2 बार सेवन करें। छठा, अदरक। अदरक में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और सूखी खांसी को उठने वाले दर्द और परेशानी से राहत देता है। इस उपाय को करने के लिए आप 1 गिलास पानी में अदरक के कुछ बारीक टुकड़ों को डाल उबालें और फिर उसमें थोड़ा शहद डाल के सेवन करें। यह सूखी खांसी के लिए बेहद ही फायदेमंद है। सातवां, पुदीना। एंटीबैक्टीरियल एंड एंटीवायरल गुण होने के साथ साथ पुदीना में मेंथॉल होता है जो सूखी खांसी के दौरान गले के दर्द में राहत प्रदान करता है और बार बार आने वाली खांसी को भी कम करता है। इसको लेने का सबसे अच्छा उपाय है पुदीने की चाय। इसलिए सूखी खांसी से राहत पाने के लिए आप पुदीने की चाय का सेवन जरूर करें। आठवां, काली मिर्च और शहद। इस उपाय को करने के लिए आप 1 गिलास पानी में 1 चम्मच काली मिर्च डाल के उबालें और फिर 1 चम्मच शहद डालकर इसका सेवन करें। इससे आपको सूखी खांसी में जरूर लाभ होगा। 9वां, लहसुन। हल्दी की ही तरह लहसुन में भी एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। इसलिए सूखी खांसी के दौरान लहसुन का नियमित सेवन आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और इससे जल्द ही राहत भी देगा। इस उपाय को करने के लिए आप 1 गिलास पानी में लहसुन की कुछ कलियां और 4 से 5 लौंग डालें और इसे लगभग 5 मिनट तक उबालें। फिर इसमें थोड़ा शहद मिला के दिन में 3 बार सेवन करें। इससे आपको सूखी खांसी में जरूर लाभ होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें।